हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल HVAC टेक सोल्यूशन को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। दोस्तों एक एयर कूल्ड चिल्लर है कैरियर का। इसमें कंप्लेन आ रहा है कि साउंड बहुत ज़्यादा कंप्रेसर कर रहा है। तो हम लोग चेक करेंगे, कंप्रेसर की तरफ जाएंगे और देखते हैं उधर कहाँ से साउंड आ रहा है। कंप्लेन उधर का ऐसा दिया हुआ है कि इधर साउंड आ रहा है। तो दोस्तों हम लोग देख रहे हैं पूरा एरिया में, इधर में 60 टन का चिल्लर है। इसमें मल्टी पूरा चिल्लर लगा हुआ है दोस्तों। तो हम इसको देखेंगे और फाइंड आउट करेंगे क्यों, क्या रीज़न की वजह से इसमें साउंड आ रहा है। तो हम लोग स्टार्ट करके रखे हैं चिल्लर को और देख रहे हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो हम एक एक करके पूरा चेक करेंगे और देखेंगे क्या रीज़न की वजह से ऐसा साउंड आ रहा है। तो दोस्तों सम टाइम ये चोकअप रहेगा, ये कभी गैस या फिल्टर चोकअप रहने की वजह से लोड आता है कंप्रेसर में। तो भी ऐसा प्रॉब्लम आता रहता है। तो हम एक एक करके चेक करेंगे और देखेंगे इसमें क्या इशू है। कंप्रेसर तो प्रॉपर वर्क कर रहा है लेकिन साउंड जास्ती आ रहा है। तो इसको हम लोग अभी फ़िल्टर की तरफ देखेंगे। फ़िल्टर में क्यों साउंड पे फ़िल्टर ब्लॉक होने की वजह से कंप्रेसर पे लोड आ रहा है। ये ऑयल सेपरेटर फ़िल्टर है, इसको चेंज करने के बाद में कंप्रेसर से साउंड नहीं आएगा। ये रीज़न है इसका, ब्लॉकेज का वजह से लोड आ रहा है कंप्रेसर पे दोस्तों। ओके।